हेलो एवरीवन, मैं पुष्पा देवांगन। मेरे किचन में आपका स्वागत है। चलिए आज हम लोग एक नई रेसिपी बनाते हैं। हम लोग आज काढ़ा बनाते हैं अपने किचन में। कोरोना के चलते वैसे काढ़ा का बहुत डिमांड है और कोरोना हम आज अपने घर में चलिए कैसे बनाते हैं ये बताते हैं। मैं नमकीन काढ़ा बना रही हूँ। देखिए इसका प्रोसेस कैसा है। मैंने लिया है ये थोड़ा सा तुलसी पत्ता, अदरक का टुकड़ा इसको कूट लिया है, ये दालचीनी है और ये काली मिर्च है और लौंग है, थोड़ा सा सौंफ और तेज पत्ता छोटा छोटा दो और थोड़ा सा अजवाइन ली हूँ और ये चाय पत्ती है और ये सोंठ का टुकड़ा ले ली हूँ। सोंठ मेरे घर में था और ये नींबू और ये है सादा नमक है, ये काला नमक है और ये हल्दी। चलिए इसको बनाते हैं। ये हम लोग गैस ऑन करते हैं। मैं इसमें एक मग ये वाला पानी डाल रही हूँ, छोटे वाले मग में, और एक मग पानी ऑलरेडी मैं 4 लोगों के हिसाब से बना रही हूँ क्योंकि इसको आधा भी करना है। इसमें हम लोग सब डाल देते हैं। जैसे पहले मैं डालती हूँ, हल्दी डालती हूँ, इसको हल्दी आधी चम्मच, काला नमक करीबन 1 चम्मच, और ये नींबू का छोड़ सारे इंग्रेडिएंट्स हम इसमें डाल देते हैं। हम लोग लास्ट में नींबू डालेंगे। अगर आपको नींबू का फ्लेवर पसंद है तो नींबू डाल सकते हैं, नहीं तो बिना नींबू के भी हो सकता है। चलिए उबलने देते हैं। अगर आपको काला नमक का टेस्ट नहीं पसंद है या फिर और डार्क चाहिए नमक तो आप सादा नमक है उसको थोड़ा सा डाल सकते हैं। चलिए अब हम लोग उबलने देते हैं इसको। देखिए हमारा काढ़ा तैयार हो गया है। मैंने इसको इंडक्शन में हल्का हल्का पकने के लिए रखा था। ये देखिए आधा हो गया है। ये हमारा काढ़ा बन के तैयार हो गया है। आप भी अपने घर में ये काढ़ा बनाइए। चलिए बंद कर देते हैं हम लोग। काढ़ा बहुत फ़ायदेमंद है। खांसी में, बुखार में, सर्दी और गले में खराश है, ये सब चीज़ में, और फीवर जो आता है और सीजनली बुखार आता है, ये सब चीज़ में काढ़ा बहुत फ़ायदेमंद है। और इसको पीने से जो नाक बंद रहता है, खांसी आता है, ये सब चीज़ भी दूर हो जाता है। इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। इसको दवाई के रूप में इस्तेमाल करते हैं और गरम गरम लेना चाहिए ताकि गले में खराश है या सर्दी है ये 1-2 बार पीने से चली जाए बोल के। चलिए आप भी अपने घर में ये काढ़ा बनाइए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। आप बना के आप टेस्ट कीजिए और कमेंट कीजिए कैसा है बोल के। थैंक यू। आप चाहे तो इसमें नींबू का फ्लेवर बदलने, काढ़े का फ्लेवर बदलने के लिए नींबू का रस 1-2 बूंद डाल सकते हैं।